और ये बच्चों के खिलौना साइकिल चला के देखिए, साइकिल ये बच्चों की साइकिल्स है, इसमें गेम्स भी हो जाते हैं। और ये बच्चों की कार है। और ये देखिए, ये बच्चों की बैडमिंटन टेनिस बॉल है, इससे बहुत बच्चे टेनिस खेलेंगे। और उसके बाद ये देख सकते हैं, ये स्कूटी है, पापा जी की स्कूटी है। थोड़ी सी देखिए इसकी टायर निकल गई है, हम टायर लगा दिए हैं। ये थोर की हैमर है। और ये इमोजी है, आप देख सकते हैं इमोजी, मुस्कुराता हुआ इमोजी है ये। और इसमें देखिए इसमें क्या भरा हुआ है, इसमें जेम्स भरा हुआ है। और ये स्कूटी, और ये देखिए ये वॉच है इसकी।